आज इस बची हुई थर्माकोल शीट को यूज करके बनाएंगे शिप। फटाफट से शिप की शेप काट लो और उसके ऊपर स्क्वायर पीसेस इस तरह से फिक्स करेंगे और एक फ्लैग लगा दो। शिप, मुझे भी शिप में घूमने जाना है। तुम और तुम्हारे ड्रामे, चलो। A few moments later. हम आ गए मुंबई इंटरनेशनल क्रूज टर्मिनल। और ये है कॉर्डेला क्रूज। भी चलो मम्मी, ये तो बहुत ही बड़ा है। लुक एट द क्राउड। कुल टाइटैनिक जैसा फील आ रहा है। चारों तरफ बस पानी पानी। बहुत मजा आ रहा है।